बारिशों का 30 साला रिकॉर्ड टूट गया। पंजाब में सैलाबी रैलों ने कई इलाकों को अपनी लपेट में ले रखा है। दरिया चनाब बिफर गया, झंग में सैलाबी रेला 3 अफराद को बहा कर ले गया। खैबर पख्तूनख्वा में 24 घंटों के दौरान बारिशों से मुख्तलिफ हादसात हुए। तीसरा दिन एक भूख से बच्चा मर गया और तड़प रहे, दूसरे खाने के लिए तड़प रहे।